الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سن بسنته إلى يوم الدين أما بعد برادران الإسلام قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے بہت سارے مقامات پر فتنوں کا تذکرہ کیا اور مومن کو فتنوں میں مبتلا ہونے سے بچنے کے لیے اللہ نے ترغیب دی، فتنوں سے دور رہنے کی تلقین کی۔ یہ جو فتنے ہیں انسان کی زندگی کا ایک لازمی حصہ ہیں، فتنے آتے ہیں انسان کی زندگی میں، لیکن سب سے پہلے تو مسلمان کو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ اپنے آپ کو فتنوں سے دور رکھے، اور اگر کبھی کسی فتنے میں مبتلا ہو جائے تو آدمی صبر سے کام لے۔ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ آپ نے فرمایا ان السعید لمن جنب الفتن، ان السعید لمن جنب الفتن، کہ کامیاب انسان وہ ہے جو فتنوں سے بچا لیا جاتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ لفظ تین مرتبہ دہرائے، کامیاب انسان وہ ہے جو فتنوں سے بچا لیا جاتا ہے، کامیاب انسان وہ ہے جو فتنوں سے بچا لیا جاتا ہے۔ فتنوں سے بچنا ایک مومن کے لیے بہت ضروری ہے، ورنہ بہت سارے مسلمان ہوتے ہیں کہ فتنے اپنے سامنے دیکھتے ہیں تو بسا اوقات اس کی پرواہ نہ کرتے ہوئے، اس کی طرف توجہ نہ دیتے ہوئے انسان اپنے آپ کو اس میں ملوث کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ خود انسان جو فتنوں کو دور سے دیکھا کرتا تھا اور بسا اوقات دوسروں کے لیے وہ فتنے باعث وبال اور عذاب سمجھتا تھا، وہ خود اس میں ملوث ہو جاتا ہے۔ اسی لیے نبی علیہ السلام نے جب سب سے بڑے فتنے کا تذکرہ کیا کہ روئے زمین پر اگر سب سے بڑا کوئی فتنہ ظاہر ہوگا، کوئی بڑا فتنہ آئے گا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ دجال کا فتنہ ہے۔ جتنے فتنے روئے زمین میں آئیں گے اس میں سب سے بڑا فتنہ دجال کا۔ اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ ہر نبی نے دجال کے فتنے سے ڈرایا، آگاہ کیا، خبردار کیا۔ تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر میں زندہ رہا اور دجال ظاہر ہو جائے تو میں تمہارے لیے ڈھال بننے کی کوشش کروں گا، میں بچانے کی کوشش کروں گا، اور اگر ایسا نہ ہو سکا، میرے مرنے کے بعد اگر دجال ظاہر ہوتا ہے تو تم میں سے ہر ایک کو اپنی حفاظت خود کرنی ہے، اپنے آپ کو بچانا ہے۔ لیکن بچانے کے لیے نبی علیہ السلام نے ایک طریقہ دجال کے فتنے سے یہ بھی بیان کیا کہ جب تم سنو کہ دجال ظاہر ہو گیا ہے، آ گیا ہے، تو تم کو چاہیے کہ اس سے دور رہو، اس سے دور رہو، اس کے قریب نہ جاؤ۔ بسا اوقات ایمان والا یہ سمجھتا ہے کہ میں بہت مضبوط ایمان والا ہوں، میرا ایمان بہت مضبوط ہے، مجھے کیا فرق پڑے گا اگر میں دجال کو دیکھ لوں، اس کی باتیں سن لوں۔ تو نبی علیہ السلام نے فرمایا مسلمان کو ڈراتے ہوئے کہیں ایسا نہ ہو کہ دجال کے قریب جاؤ اور اس میں مبتلا نہ ہو جاؤ، اس کے فتنے کا شکار نہ ہو جاؤ۔ اس لیے اگر دجال کے فتنے کے بارے میں تم سنتے ہو
तो ऐसी सूरत में अपने आप को उससे दूर रखो, उससे बचाए रखो। और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने जो फितने जाहिर होते हैं, एक और हदीस हमको रहनुमाई करती है इस सिलसिले में कि प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जो काहिन होते हैं गैब के खबर देने वाले, बसा औकात मोमिन सोचता है मुसलमान कि अगर मैं उससे कुछ सवालात कर लूँ तो इसमें हरज क्या है, पूछ लो तो मुजायका क्या है। तो नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया काहिनों के पास कोई आता है सवाल करता है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क्या 40 दिन की नमाज उसकी कबूल नहीं होगी, लम तुकबल लहु सलातुन अरबईन लैला, कि 40 दिन की नमाज सवाल करने पर काहिनों से पूछने पर। नबी अलैहिस्सलाम ने सिर्फ सवाल करने पर यह फरमाया कि 40 दिन की नमाज कबूल नहीं होगी, और अगर सवाल करके उसकी तस्दीक करता है तो ऐसी सूरत में आपने और शदीद अल्फाज इस्तेमाल किए, कहा कि अगर कोई काहिनों की तस्दीक करता है तो ऐसी सूरत में उस शरीयत का गोया वो मुनकिर है जो मुझ पर उतरी, जो मुझ पर नाजिल हुई है। तो आपने सवाल करने से क्यों मना किया? बहुत सारी हिकमतें, बसा औकात उनका कोई जवाब इंसान के दिल में घर कर जाए और इंसान वहीं से अपने दीन को छोड़कर कहीं उस फितने में मुब्तला ना हो जाए। इसीलिए अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फितनों से बचने की तरगीब दी, और मुसलमान को यह भी चाहिए कि फितनों से आगाह रहे, बाखबर रहे। जहां तौहीद का इल्म इंसान हासिल करता है वहां शिर्क, शिर्क एक फितना है, कुरान ने शिर्क को फितने से ताबीर किया, कुफ्र एक फितना है, निफाक एक फितना है, बिदअत एक फितना है। तो जहां तौहीद की वो तालीम हासिल करता है वहां शिर्क का भी इल्म हासिल करे, बिदअत का भी इल्म सीखे कि बिदअत क्या है, शिर्क क्या है, कुफ्र क्या है, निफाक क्या है। अगर मुसलमान जानेगा तो उससे अच्छे अंदाज में अपने आप को बचाएगा। और जानना कहाँ से? किताब सुन्नत से। तौहीद कहाँ क्या है? किताब सुन्नत से मालूम होगा। शिर्क क्या है? किताब सुन्नत से हम समझेंगे। निफाक क्या है? किताब सुन्नत से हम समझेंगे। ये नहीं कि हम औरों की किताबों से शिर्क को समझने की कोशिश करें, बिदातों को समझने की कोशिश करें, किसी बिदाती से बिदात को हम समझने की कोशिश करें, नहीं, हम किताब सुन्नत को समझेंगे तो खुद ब खुद हमारे समझ में आ जाएगा कि तौहीद क्या है, शिर्क क्या है, सुन्नत क्या है, बिदात क्या है। इसीलिए हुज़ैफ़ा इब्न यमान रज़ी अल्लाहु तआला फरमाते कहते हैं कान अन्नासु यसअलूना रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अनिल खैर व कुंतु असअलुहु अनिश्शर, कि लोग नबी अलैहिस्सलाम से भलाई के बारे में सवाल करते, भलाई के बारे में पूछते, और मैं आम से बुराई के बारे में पूछता कि बुराई क्या है। आप यहां पर गौर कीजिए कि हुज़ैफ़ा इब्न यमान रज़ी अल्लाहु तआला ने बुराई को पहचानने के लिए बुरे लोगों के पास जाकर सवालात नहीं किए, उनकी सोहबत इख्तियार नहीं की, उनके पास बैठा नहीं, उनसे लिया नहीं। किससे सवाल किया? नबी अलैहिस्सलाम से। सहाबा खैर के बारे में भी नबी अलैहिस्सलाम से पूछते और शर के बारे में भी अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम से पूछते। क्यों पूछते? कहीं ऐसा ना हो कि लाशऊरी तौर पर अगर मुझे बुराई ना मालूम हुई, शिर्क ना मालूम हुआ, कुफ्र ना मालूम हुआ, तो कहीं मैं कुफ्र में न चला जाऊं, शिर्क में न मुब्तला हो जाऊं, बिदात का शिकार ना हो जाऊं। इसलिए अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम से भलाई के बारे में भी पूछते थे और बुराई के बारे में भी पूछते थे ताकि मालूम करके अपने आप को उससे बचा सके। तो इंसान को मालूम करना जरूरी है कि फितना क्या है और उससे कैसे बचा जाता है। कुरान मजीद का अगर हम मुताला करेंगे तो बहुत सारी चीज़ों को कुरान ने फितना कहा है। मिसाल के तौर पर कुरान मजीद ने कुफ्र को फितना कहा है। कुफ्र को अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में बहुत सारे मुकामात पर फितना कहा। शिर्क को अल्लाह ताला ने फितना कहा, और डर जाहिर किया गया कि कहीं इस उम्मत के अफराद कुफ्र में शिर्क में मुब्तला ना हो जाएं, इस फितने का शिकार ना हो जाएं। मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्तों, नबी अलैहिस्सलाम की हदीस है
کہ قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک کہ میری امت کے بعض افراد بتوں کی عبادت نہ کرنے لگ جائیں، اور قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک کہ میری امت کے بعض افراد مشرکوں کے ساتھ نہ مل جائیں۔ بعض افراد مشرکوں کے ساتھ مل جائیں گے اور بعض بتوں کی پوجا کرنے لگیں گے۔ اور نبی علیہ السلام نے یہاں تک فرمایا کہ جزیرۃ العرب قبیلہ دوس کی کچھ عورتیں بتوں کی عبادت کرنے لگیں گی قیامت کے قریب، قبیلہ دوس کی عورتیں بتوں کی عبادت کرنے لگیں گی۔ آپ اندازہ لگائیں کہ نبی علیہ السلام نے ڈرایا کہ کہیں مسلمان شرک میں واقع نہ ہو جائیں، شرک میں مبتلا نہ ہو جائیں اور کفر میں نہ چلے جائیں۔ تو اس سے بچنے کے لیے مسلمان کو کیا کرنا ہے؟ اللہ سے دعا کرنا ہے۔ دعا سب سے بڑا ہتھیار ہے فتنوں سے بچنے کے لیے۔ نبی علیہ السلام دعا کرتے ہیں، اللہم جنبنا الفتن ما ظہر منہا وما بطن، کہ اللہ ہم کو فتنوں سے بچا، چاہے یہ فتنے ظاہری ہوں باطنی ہوں، ظاہری فتنوں سے بھی محفوظ رکھ اور باطنی فتنوں سے بھی تو ہمیں محفوظ رکھ۔ تو انسان دعا کرے اللہ تعالیٰ سے، کیوں؟ اس لیے کہ ایمان اور شرک، توحید، سنت، بدعت، ان سب کا مالک اللہ تعالیٰ ہے۔ جس کو چاہے اللہ مشرک کر دے، جس کو چاہے مومن کر دے، جب مالک وہ ہے تو اسی سے ہم کو سوال کرنا ہے۔ اور انبیاء اللہ تعالیٰ سے اس سلسلے میں دعا کیا کرتے تھے۔ ابراہیم علیہ السلام کی معروف دعا آپ نے سنی ہوگی، وجنوبنی وبنی یا انا عبد الاصنام، مجھے اور میری اولاد کو بتوں کی عبادت سے بچانا۔ اور اسی طریقے سے قرآن مجید نے اولاد کو، مال کو فتنہ کہا۔ مال انسان کے لیے فتنہ ہے، اولاد انسان کے لیے فتنہ ہے۔ مال انسان کے لیے اگر انسان اللہ تعالیٰ اس کو مال عطا کرتا ہے اور وہ حقوق ادا کرتا ہے، حلال طریقے سے حاصل کیا، مال میں جو حقوق عائد ہوتے ہیں ان کو ادا کرنے کی کوشش کی، تو یہ تو اس کے لیے خیر ہے، اچھا ہی ہے۔ لیکن اگر مال انسان کو حاصل ہوتا ہے اور حرام طریقے سے وہ حاصل کرتا ہے، حقوق کو ادا نہیں کرتا، تو یہ مال اس کے لیے فتنہ ہے، اللہ کے ذکر سے غافل کرنے والا، اللہ کے ذکر سے غافل کرنے والا مال انسان کے لیے فتنے کا باعث ہے، ایک عذاب ہے۔ اسی لیے آپ دیکھتے ہوں گے کہ قرآن مجید میں بہت سارے مقامات پر اللہ تعالیٰ نے مثالیں بیان کی، قارون کا تذکرہ کیا، فخر کیا کرتا تھا کہ یہ میں نے جو مال حاصل کیا ہے، یہ میں نے اپنی محنت سے، اپنے علم سے میں نے حاصل کیا ہے، غرور اور تکبر کیا کرتا تھا، اور مال اتنا تھا اس پہ کہ اس کی مال کی جو کنجیاں تھی کئی اونٹوں پر اس کو اٹھایا جاتا تھا، اتنا مال۔ لیکن نتیجہ کیا؟ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ فخسفنا به وبداره الارض، اللہ نے اس کو بھی اور اس کے گھر کو بھی زمین میں دھسا دیا، اپنے مال کے ساتھ اور اپنے ذات کے ساتھ اللہ نے اس کو باعث عبرت بنا دیا۔ انسان اللہ کا حق ادا نہیں کرتا ہے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا اذا تبايعتم بالعينة ورضيتم بالظهر واخذتم اذناب البقر وتركتم الجهاد سلط الله عليكم ذلا، جب تم کھیتی باڑی میں مشغول ہو جاؤ، کھیتی باڑی کرنا جائز ہے انسان کے لیے، ایسے نہیں کہ ناجائز ہے، جائز ہے، لیکن کھیتی باڑی میں مصروف رہ کر جہاد کو چھوڑ دیتا ہے اور اللہ نے جو فرائض عائد کیے تھے اس سے پہلوتہی کرتا ہے، کوتاہی اس میں برتتا ہے، تو ایسی صورت میں اللہ تعالیٰ نے ذلت اور رسوائی اس کا مقدر کر دیا ہے۔ یہ ذلت اور رسوائی تاری رہے گی اس پر کب تک؟ جب تک وہ دین کی طرف نہ لوٹ جائے۔ اور انسان سوچتا ہے کہ مجھے جو عزت ملتی ہے معاشرے میں مال کی وجہ سے، میرے دوستو کسی کو مال کی وجہ سے عزت نہیں ملتی، عزت اور ذلت اللہ تعالیٰ اس کا مالک ہے، جس کو چاہے اللہ عزت دے، جس کو چاہے اللہ ذلیل کر دے۔ مال کی وجہ سے کبھی مسلمان کو عزت نہیں ملتی، اس کے دین کی وجہ سے اس کی عزت،
इसीलिए आप देखेंगे उमर फारूक रजी अल्लाह तआला बैतुल मक़दिस की चाबियां हासिल करने के लिए जब जा रहे थे तो फटे पुराने कपड़े हैं, फटा पुराना लिबास है। नहर उबूर करने का मौका आया तो अमीरुल मोमिनीन ने अपने जूते अपने हाथों में उठा लिए, लाठी में डालकर लाठी कंधे पर डाल ली। इस हालत में उनको सहाबा ने देखा तो फरमाया, कहा कि अमीरुल मोमिनीन, यहूद और नसारा अगर आपको इस हाल में देख लें तो आपकी इज्जत उनकी निगाहों में कहीं ऐसा ना हो कि गिर जाए, आपकी इज्जत न चली जाए। अमीरुल मोमिनीन ने उनकी ये बात सुनकर फरमाया, कहा कि अगर तुम अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के मुअज्जज़ साथी सहाबी ना होते तो बहुत बुरी तरह सजा देता, बहुत बुरी तरह पेश आता। उसके बाद एक मशहूर जुमला कहा, लकद अअज़्ज़ना अल्लाह बिल इस्लाम, अल्लाह ने हमको इज्जत दी है इस्लाम के जरिए। लिबास में इज्जत नहीं है, जूते चप्पल में इंसान की इज्जत नहीं है, लकद अअज़्ज़ना अल्लाह बिल इस्लाम, अल्लाह ने हमको अजीज बनाया है इस्लाम के जरिए। अगर हमने इस्लाम को छोड़कर किसी और में इज्जत हासिल करने की कोशिश की तो अल्लाह जलील और रुस्वा करेगा। जिस दिन हमने इस्लाम को छोड़ दिया, माल को असल समझकर उसमें अगर हमने इज्जत तलाश करने की कोशिश की तो अल्लाह जलील और रुस्वा करेगा। माल इंसान के लिए फितना है, इसी तरीके से औलाद भी इंसान के लिए फितना है। इन्नमा अमवालुकुम व औलादुकुम फितना, कि तुम्हारा माल और तुम्हारी औलाद तुम्हारे लिए फितना है। बसा औकात इंसान अपनी औलाद के लिए अपना दीन छोड़ देता है, दीन की तरफ तवज्जा नहीं देता। मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्तों, यहाँ ये बात याद रखनी चाहिए कि अगर हमने अल्लाह से अपना ताल्लुक उस्तवार किया, ताल्लुक मजबूत किया, हम नेक बन गए तो अल्लाह ताला हमारी औलाद की हिफाजत करेगा, हमारी औलाद की हिफाजत करेगा। अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला रात में उठते, तहज्जुद की नमाज अदा करते, तहज्जुद की नमाज पढ़ते तो अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला नू की औलाद सोई हुई होती छोटी सी, तो फरमाते मिन अजलिका या बुनै, कहे बेटे ये जो मैं इबादत कर रहा हूँ, अल्लाह को राजी करने की कोशिश कर रहा हूँ, ये तेरे लिए, तेरी आखिरत और तेरी दुनिया बनाने के लिए। अगर मैंने अपने रब को राजी कर लिया तो अल्लाह तेरी हिफाजत करेगा और तुझे सिराते मुस्तकीम पर गामजन रखेगा। आज हम अपनी औलाद की दुनिया बनाने के लिए अपने दीन को छोड़ देते हैं, अपने दीन से पहलुता ही करने की कोशिश करते हैं, दीन से दूर हो जाते हैं और समझते हैं कि हमने अपनी औलाद की दुनिया माल छोड़कर मजबूत कर दिया। मेरे दोस्तों, हमारी औलाद हमारे लिए फितना है, कहीं ऐसा ना हो कि औलाद की मोहब्बत में हम अपने दीन को छोड़ दें, अपने ईमान को बेच दें। इंसान को ऐसा नहीं करना चाहिए। और इसी तरीके से नबी अलैहिस्सलाम ने औरतों को फितना करार दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सबसे ज्यादा मैं अपनी उम्मत में जिस फितने से डरता हूं औरतों का फितना, औरतों के फितने से मुझे बड़ा डर लगता है। और बनो इसराइल जो गुमराह हुए इसी फितने की वजह से, औरतों की वजह से, औरतों के फितने में मुबतला होकर बनो इसराइल गुमराह हो गए। आप देख लें कि औरतों की वजह से इंसान बसा औकात अपना दीन, अपना ईमान सब कुछ छोड़ देता है। इसीलिए इख्तलात से बचना इंसान के लिए जरूरी है, खलवत इख्तियार करने से परहेज करना इंसान के लिए बहुत ज़रूरी है, अजनबी औरत से कलाम करने से बचना इंसान के लिए बहुत ज़रूरी है, और औरतों की तरफ जो है देखना, निगाहें इधर उधर करना इंसान के लिए बहुत ज़रूरी है। ये चीज़ें इंसान को गुमराही की तरफ ले जा सकती हैं, गुमराही तक पहुंचा सकती हैं। और आप देख लें बहुत से अल्लाह वाले औरतों के फितने की वजह से गुमराह, औरतों के फितने में मुबतला होकर। इमाम क़य्यिम रहिमहुल्लाह ने कई मिसालें बयान की, मुअज्जिन का एक वाकिया उन्होंने जिक्र किया अपनी किताब अद्दा व दवा में, कि मुअज्जिन अजान देते हुए नजर पड़ जाती है औरत पर, उस पर फरेख्ता हो जाता है, मोहब्बत में मुबतला हो जाता है, पीछे चलने लगता है, घर पहुंचा तो पता चला कि ईसाई है, बाप शादी करने के लिए तैयार नहीं जब तक कि ईसाइयत को इख्तियार न कर लिया, इस्लाम छोड़ दिया ईसाइयत को इख्तियार कर लिया, औरत से शादी करने के लिए इत्तेफाक से जा रहा था कि अचानक अपने घर की
छत पर से गिरकर दुनिया को खैरबाद कर देता है। जिस चीज के वजह से अपने दीन को छोड़ा न वो चीज मिली और अपनी आखिरत को भी उसने तबाह कर लिया एक औरत के फितने की वजह से। तो औरतों का जो फितना होता है बहुत बड़ा फितना होता है। इसी तरीके से जो फितने नबी अलैहिस्सलाम ने बयान किए उसमें ओहदों का फितना, ओहदे का जो फितना होता है बहुत बड़ा फितना है, बहुत बड़ी आजमाइश है इंसान के लिए। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अगर दो भूखे भेड़िए बकरियों के रेवड़ में छोड़ दिए जाएं तो दो भूखे भेड़िए जितना नुकसान बकरियों का करेंगे उससे ज्यादा नुकसान इंसान का दो फितनों की वजह से होता है। दो फितनों की वजह से कौन से दो फितने? माल की मोहब्बत, ओहदों की मोहब्बत। ओहदा मांग कर कोई इंसान लेता है तो उसके साथ अल्लाह की मदद नहीं होती, बगैर मांगे ओहदा आ जाता है तो अल्लाह का हाथ उसके सर पर होता है, अल्लाह की मदद शामिल हाल होती है। ओहदे तलब करना, ओहदे मांग कर लेना, अल्लाह ताला की मदद उससे हट जाती है। बगैर तलब किए हुए किसी इंसान के पास ओहदा आ जाता है, मेरे मोहतरम मुसलमान दोस्तों, अल्लाह की मदद होती है। और इतनी बड़ी जिम्मेदारी ओहदा, आप जानते हैं कि कोई आदमी, बाप अपने बेटों का जिम्मेदार होता है, शोहर अपनी बीवी का जिम्मेदार होता है, भाई अपने छोटे भाइयों का जिम्मेदार होता है, भाई अपने बहनों का जिम्मेदार होता है, और कोई बड़ा ओहदा है और उसके बाद बहुत सारे अफराद हैं। इतनी बड़ी जिम्मेदारी है कि अगर कहीं उसने कोताही की, कोताही करते हुए दुनिया से चला गया, जानते हैं वईद क्या है? नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया मा मिन अब्दिन यस्तरहीहिल्लाहु अज़्ज़ा वजल, कि कोई बंदा अल्लाह ताला उसको जिम्मेदार बनाता है, जिम्मेदारी अल्लाह ताला उसके हवाले करता है और वो आदमी अपने मातहतों को धोखा देते हुए दुनिया से रुखसत होता है, जिम्मेदारी नहीं निभाया, अपने मातहतों को धोखा देते हुए दुनिया से रुखसत हुआ, मौत की आगोश में चला गया। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि वो जन्नत की खुशबू भी नहीं पाएगा, जन्नत की खुशबू भी नहीं पाएगा। बाप अपने बेटों का जिम्मेदार है, जिम्मेदारी अदा नहीं किया, सही रास्ता उनको नहीं दिखाया, सही तरबियत नहीं दी, धोखा देते हुए दुनिया से रुखसत हुआ, जन्नत की खुशबू नहीं पाएगा। बीवी शौहर की जिम्मेदारी अदा नहीं करती है, शौहर बीवी की जिम्मेदारी नहीं निभाता है, औलाद माँ बाप की जिम्मेदारी अदा नहीं करती है, और कोई भी जिम्मेदार अपने मातहतों की जिम्मेदारी अदा नहीं करता है, धोखा देते हुए दुनिया से रुखसत होता है तो जन्नत की खुशबू भी वो नहीं पाएगा। लिहाजा हम मुसलमानों को चाहिए कि जो फितने दुनिया में आते हैं उनसे अपने आप को बचाने की कोशिश करें, फितने तो बहुत सारे हैं, उनका इल्म हासिल करें और जो तरीके शरीयत इस्लामिया ने बयान किए हैं उन मसाइल और तरीकों को अपनाएं। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम तमाम मुसलमानों को हर तरह के फितने से महफूज रखे और अल्लाह ताला दुनिया में सब्र करने की तौफीक अदा फरमाए, अल्लाह ताला हसन खातमा नसीब फरमाए, सोए खातमा से बचाए, जन्नत में जगा दे, जहन्नम और कब्र के अदाब से बचाए। आमीन। वा आखिर दुआ अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।